को देखो नीचे बैक करके बिल्कुल गहरी सांस ले। ठीक है, उसे हटा सकते। ठीक है, सीधे बैठे पेट के ऊपर, गहरी सांस ले, ढीला छोड़े, गहरी सांस ले, ढीला छोड़ के अगेन इसी एरिया में पेन होता है ना जी। गहरी सांस ले, ढीला छोड़, अगेन ढीला छोड़ देते। हाँ, एक बार और ढीला छोड़। अच्छा, इस साइड में तो नहीं कोई पेन होगा सही स्पाइन हड्डियों में बीचों बीच होता है कि वो साइड में होता है? बीच बीच में साइड में किस इस साइड ज्यादा होता है, इस साइड ज्यादा होता है? इस साइड ज्यादा होता है। यहाँ पे जी यहाँ पे होता है। अच्छा, यहाँ पे कहीं पेन पॉइंट पे हो रहा है? यही पे है? ठीक है। ज़्यादा डिस्टर्ब करता है ये पेन? जी ठीक है। और ये भी राइट। ठीक है, लेफ्ट साइड की थोड़ी सी टचिंग करो अच्छे से जी राइट साइड की। ठीक है, गहरी सांस लें, ढीला छोड़ें, रिलैक्स। ठीक है, ठीक है। पेट ठीक लग रहा है? जी 3-4 थोड़ा सा डिस्टर्ब इधर जी, उठ के बैठो। आगे झुके, पूरा झुके नीचे। हाँ, छुइए पैर पंजों को, छुइए हुई तरीके से। पूरी तरीके से पंजा छूने लगे दर्द आपका खत्म हो जाएगा। ठीक है ना? वो पे उसी जगह पे मुड़े हुए हम छुइए। हाँ, ठीक है जी। या बैठ के भी कर सकते हैं, बैठ के सीधे जी फिर से मुड़ जाओ। यहाँ पे कोई दिक्कत होती है क्या? यहाँ पे नहीं कोई, यहाँ पे इस साइड में नहीं ठीक है, हो जाए। प्रॉब्लम यहाँ पे नेक पीछे देखते हैं, और पीछे और पीछे फ्लैट सकते हैं। ठीक है, पीछे देखते हैं और पीछे और ट्रीटमेंट जो है वो सर्वाइकल ट्रैक्शन दे देंगे उनको।